जय श्री राधे कृष्णा। दोस्तों, दवा हमें ठीक करने के लिए होती है, लेकिन अगर वही दवा जहर बन जाए तो सोचिए कितना बड़ा खतरा है। आज हम बात करेंगे उन दवाओं की जिनकी लापरवाही मासूम जिंदगियां छीन रही है। अब वक्त है जागरूक होने का, क्योंकि हर गोली और सिरप समझदारी से ही इस्तेमाल होना चाहिए। भारत के दो राज्यों में, मध्य प्रदेश और राजस्थान में अचानक मासूम बच्चों की मौत की खबर आने लगी। माता पिता के आंसू सूख नहीं पा रहे थे, क्योंकि जिन बच्चों को सर्दी खांसी राहत देने के लिए सिरप दिया गया, वही सिरप उनकी मौत का कारण बन गया। आज हम बताएंगे उस सिरप की सच्चाई, जांच की स्थिति और सरकार ने इस बारे में क्या कदम उठाए हैं। बात है सितंबर के अंतिम सप्ताह में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में एक के बाद एक बच्चों सहित 4 बच्चों की तबीयत अचानक बिगड़ने लगी। लक्षण थे उल्टियाँ, पेशाब रुक जाना और फिर बेहोशी की हालत। डॉक्टरों ने रिपोर्ट में कहा यह किडनी फेलियर मामला लग रहा है। जब जांच की गई तो पता चला कि सभी बच्चों को एक ही खांसी की सिरप दी गई, कोल्ड ड्रिप कफ सिरप। यह सिरप एक तमिलनाडु की फार्मा कंपनी द्वारा बनाया गया था और कई राज्यों में सप्लाई किया गया था। राजस्थान के झुंझुनू और अजमेर जिलों से भी ऐसे ही मामलों की खबर आई, जहां कुल मिलाकर 9 से ज़्यादा बच्चों की मौत हो चुकी थी। सरकारी जांच में इस सिरप के सैंपल को केंद्रीय लैब में भेजा गया। रिपोर्ट ने जो खुलासा किया उसने सबको झकझोर दिया। सिरप में पाया गया डाइथिलीन ग्लाइकोल (DEG), एक जहरीला केमिकल जो मानव शरीर के लिए बेहद खतरनाक है। यही केमिकल पहले भी 1990, 2020 और 2022 में कई देशों में सैकड़ों मौतों का कारण बन चुका है। खासकर गाम्बिया और उज़्बेकिस्तान में बच्चों की मौतें भी इसी वजह से हुई थी। DEG जब शरीर में जाता है तो यह किडनी को निष्क्रिय कर देता है, और यही इस बार भी हुआ। मासूमों की किडनी ने काम करना बंद कर दिया। मध्य प्रदेश सरकार ने तुरंत कोल्ड ड्रिप सिरप की बिक्री और वितरण पर पूरी तरह रोक लगा दी। हेल्थ मिनिस्टर ने बयान दिया, जो भी दोषी पाया जाएगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। इसके बाद तमिलनाडु और केरल सरकारों ने भी उसी ब्रांड की दवा पर बैन लगा दिया। जांच के लिए एक SIT टीम बनाई गई, जो कंपनी, डिस्ट्रीब्यूटर और मेडिकल स्टोर तीनों की सप्लाई चेन को खंगाल रही है। तमिलनाडु पुलिस ने कंपनी के एक डॉक्टर को हिरासत में भी लिया है। वहीं छिंदवाड़ा जिले के पूर्व कलेक्टर ने पहले ही इस सिरप को बाजार से हटवाने का आदेश दे दिया। उनकी सतर्कता से कई बच्चों की जान बच सकी। यह मामला एक बार फिर भारत की दवा निर्माण प्रणाली पर गंभीर सवाल खड़े करता है। भारत दुनिया का फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहलाता है, लेकिन बार बार ऐसी घटनाएं दवा की क्वालिटी कंट्रोल और निरीक्षण व्यवस्था पर सवाल उठाती है। WHO ने पहले भी चेतावनी दी थी कि कई दवाओं में मिलावट और गलत सॉल्वेंट पाए जा रहे हैं। अब केंद्र सरकार ने आदेश दिया है कि हर राज्य में रैंडम सैंपल टेस्टिंग बढ़ाई जाए और हर फार्मा कंपनी को अपने सॉल्वेंट सप्लायर का रिकॉर्ड साझा करना होगा। विशेषज्ञों का कहना है कि बच्चों को कभी भी ओवर द काउंट OTC यानी कि बिना डॉक्टर की सलाह के दवा न दें। किसी भी सिरप का नाम देखे बिना सिर्फ दुकानदार के भरोसे दवा न खरीदें। पैक पर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का नाम, बैच नंबर और एक्सपायरी डेट जरूर जांचें। अगर दवा पीने के बाद उल्टी, सुस्ती या पेशाब की कमी जैसे लक्षण दिखें
तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। यह घटना सिर्फ एक जांच या दोष तय करने की बात नहीं है, यह उन मासूम बच्चों की अधूरी ज़िंदगी की कहानी है जो सिर्फ एक साधारण सर्दी खांसी से पीड़ित थे और हमेशा के लिए यह दुनिया छोड़कर चले गए। सरकार की जिम्मेदारी है कि दवा निर्माण पर सख्ती हो, लेकिन हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम सजग नागरिक बने और अपने बच्चों की, अपनों की रक्षा करें। अंत में उन परिवारों के लिए एक श्रद्धांजलि। ईश्वर उन मासूम आत्माओं को शांति दे और हमें ऐसी घटनाओं से सीख लेकर अपनी व्यवस्था को बेहतर बनाने की ताकत दे। अगर आपको यह वीडियो सूचनात्मक और उपयोगी लगी हो तो इसे शेयर ज़रूर करें ताकि हर माता पिता को चेतावनी मिल सके कि कौन सी दवाएं खतरनाक हो सकती है। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई सच्चाई के साथ। जय हिंद। सुरक्षित रहिए और अपनों को सुरक्षित रखिए।